तो गाइस देख सकते हैं यहाँ नेट फिशिंग हो रहा है। तो देखिए बहुत ही बड़ा भेटकी फिश हम लोग को मिला है, गोल्डन फिश कहते हैं इसे। तो देखिए पूरा बहुत ही बड़ा है, आप लोग को देख सकते हैं पूरा पानी को कैसे उछल रहा है। भेटकी है तो गाइस देख सकते हैं बहुत ही बड़ा भेटकी फिश है, अमेरिकन फिश है। तो गाइस ऐसी ही फिशिंग वीडियो और हुक फिशिंग देखने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें।